वेलकम टू लेटेस्ट न्यूज। खांसी ही और बुखार ही नहीं, अब कोरोना वायरस से ने दिखाए अपने नए लक्षण। ऐसे रहे सावधान। दोस्तों, आपको बता दें कि कोरोना वायरस से पूरा भारत भयानक स्थिति से गुजर रहा है। भारत में लगातार कोरोना वायरस के मरीज बढ़ रहे हैं, साथ ही साथ लोग बहुत डरे हुए हैं और सरकार भी बहुत डरी हुई है और सरकार लोगों की सुरक्षा के लिए हर संभव कोशिश कर रही है। दोस्तों, इस तेज़ी से फैलने वाली महामारी को रोकने के लिए अभी तक कोई दवा का आविष्कार नहीं किया गया है। इस बीमारी से बचने के लिए लोग कई सावधानियां बरत रहे हैं। दोस्तों, इसके लक्षण एक आम सर्दी की तरह हैं। माय डियर, लक्षण बुखार, गले में खराश, सूखी खांसी, मांसपेशियों में दर्द और सांस की तकलीफ है। दोस्तों, लेकिन अब कुछ नए लक्षण भी सामने आए हैं। यदि आपको इनमें से कोई भी लक्षण दिखाई देते हैं तो आपको तुरंत नज़दीकी स्वास्थ्य केंद्र से संपर्क करना चाहिए और अपने लक्षणों की निगरानी करनी चाहिए। दोस्तों, इसके साथ ही जर्मन विशेषज्ञों द्वारा बताए गए नए लक्षणों के अनुसार इस बीमारी से संक्रमित लोगों को गंध और स्वाद की समस्या है। आपको बता दें कि 66% रोगियों में से ये लक्षण देखे गए हैं। साथ ही साथ एक और नया लक्षण दस्तक हो सकता है। 30% कोरोना के रोगियों में से ये लक्षण दिखाई दिए हैं। दोस्तों, इस तरह वायरस से संक्रमित अधिकांश रोगियों को पहले बुखार होता है, उसके अलावा थकान, मांसपेशियों में दर्द और सूखी खांसी भी हो सकती है। उसी समय कुछ लोगों को 1 या 2 दिन के लिए उल्टी या दस्तक का अनुभव हो सकता है। वायरस को रोकने के लिए आपकी सतर्कता आपका बचाव है। यदि आप अगली बार क्षेत्रों में जाते हैं तो भीड़ वाले क्षेत्रों में जाने से बचने के लिए साथियों को मास्क पहनाना ज़रूरी है। दोस्तों, अगर आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना, साथ में बेल आइकन दबाना और अपने तमाम दोस्तों में शेयर करना। लेटेस्ट न्यूज़ से जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब प्लीज़ करना। चलिए दोस्तों, बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखना।